Good morning everyone, this is the exact place where we ended the vlog, the last vlog and यहीं से अब शुरू करेंगे. सो टाइम हो गया है अराउंड 9:11 एंड वी विल बी लीविंग फॉर तेहरी डैम अभी अगले 10-15 मिनट के अंदर एंड देन तेहरी डैम से वी विल गो टू ऋषिकेश एंड देन वहाँ से हरिद्वार. सो आज का प्रपोज टारगेट इज़ हरिद्वार. तो अब यहाँ से निकलते हैं एंड सी एंड लेट्स सी हाउ द राइड गोज. सो दिस वॉज द व्यू फ्रॉम द रूम. ये ऐसे रिवर का दिख रहा था. ये वाली रोड है जहाँ से कल हम लोग आए थे. यहाँ से जाके यू टर्न लेके इधर टूवर्ड्स रुद्रप्रयाग एंड दिस वॉज द व्यू. दिस इज स्टिल द मंदाकिनी रिवर और यहाँ पर भी रुद्रप्रयाग में भी मंदाकिनी एंड अलकनंदा रिवर मर्ज एंड देन वहाँ से आगे अलकनंदा रिवर ही जाती है. सो आई डोंट थिंक कि वी विल बी एबल टू कवर द मीटिंग पॉइंट क्योंकि यहाँ से हम इधर आगे निकल जाएंगे. बट दिस इज़ द प्लेस वेयर दीज टू रिवर मर्ज. सो हम लोग निकल चुके हैं तेहरी डैम के लिए. टाइम इज़ 9:19. आज अच्छे टाइम पर निकल गए. रोज़ अराउंड 10:30 हो जाता था. सो बिकॉज वी हैड टू कवर अ बिगर डिस्टेंस आज सो वी लेफ्ट अर्ली एंड देखते हैं आगे की कैसी राइड रहती है, कैसी रोड है. आई हैव नो आइडिया यहाँ से आगे का कुछ भी. सो दिस टैक्सी कैजुअली हैज़ एन AK-47 स्टिकर फॉर नो रीज़न. बस AK-47 पे ऑडी का लोगो भी है. सो द मैप सेज 86 किलोमीटर्स एंड 2.5 hours. नॉट अ गुड साइन. माइट मीन दैट द रोड इज नॉट गुड अभी आगे. फिलहाल तो अच्छी है रोड बट आगे आई डाउट कि रोड अच्छी होगी. वी आर स्टिल बिटवीन द माउंटेन्स. लेफ्ट में भी राइट में भी. फिलहाल के लिए तो बैड रोड है. स्टार्टेड बैड एंड वेट. नॉट नेचुरली वेट. कुछ ना कुछ पीछे पानी डाला होगा बिकॉज देयर इज कंस्ट्रक्शन साइट नियर बाय. वो उधर कंस्ट्रक्शन चल रही है बिल्डिंग अ ब्रिज. और मे बी इससे रात में बारिश हुई हो. डोंट नो बिकॉज यहाँ तक गीला है बट ऊपर तो कोई साइन नहीं है यहाँ से पानी आने का. So that is the construction site I was talking about. Must be a complete mountain. A few years back ये सब काट के बीच से रोड बनाई हुई है. Landslide and rockfall zone. Rockfall तो दिख गया. And that road up front must be the landslide वाली zone because वहाँ पे जो mountain के ऊपर design sort of बना हुआ है that is like a downward flow वाला design. See, I'm pretty sure वहाँ road भी खराब ही होगी. अरे बाप रे, this looks like a construction site. Yes. सी यहाँ से कि उस जगह पे रोड खराब है प्रॉब्ली बिकॉज ऑफ रीसेंट लैंडस्लाइड. माउंटेन को देख के तो यही लग रहा है.
एंड रोड तो ख़राब दिख ही रही है। ओ यहीं से एक्चुअली ख़राब होगी शायद। See, this is the engine braking working. It bike won't cross 40 because second gear laga hua hai. Now I'll accelerate. Then when I again release the accelerator, the bike will gradually come down to 40. Accelerate again. So that's how engine braking works. So that way my brakes are not getting affected. So jo us wali road se kharab patch dikh raha tha road ka, we have reached us jagah par and it is actually pretty bad. Ye landslide hui hogi and then they've cleared it up, but the road abhi nahi bani hai. Sir, river kitni achhi lag rahi hai yaar, ekdam shant pani. Beautiful greenish blue color. I think this color is called like sea foam green or something. So we have reached Srinagar. अब यहाँ पे breakfast stop लेंगे क्योंकि breakfast करके नहीं निकले थे. So we'll have our breakfast here and then यहाँ से ride आगे continue करेंगे. Hunter आ गई. So we stopped here at Frontier Sweets Srinagar and would highly recommend. Bahut acha khana tha, bahut achi service thi. So if you ever on the route Srinagar mein, you can stop here for a quick breakfast. Yeah, it was quick also. So breakfast karke we are now leaving for Tehri Dam. Yahan se 1 ghanta 40 minute hai, so hopefully 2 ghante mein pahunch jayenge and we'll try to take no stops in between. छोटा सा रूट है. So I was under the impression कि ये रास्ता would not be a mountainous road, but I'm still like I have been climbing for the past 30 minutes and still climbing. Just look at the road map mein. Oh wow, look at the view right left side mein there. Get the view side. Baap re. So according to Google Earth, I am 1461 meters above sea level. अब I think ये top है because यहाँ से अब road नीचे जा रही है. तो अब नीचे चलते हैं towards Tehri. हाइट पे ऐसी टफ रोड्स पे भी टावर्स हैं कनेक्शन, लाइक 4G की स्पीड अच्छी आएगी, कॉल में कोई दिक्कत नहीं होगी. आई थिंक इस पूरे अभी तक की ट्रिप में बहुत रेयर कोई ऐसी प्लेस होगी जहाँ पे हमें नेटवर्क इशू हुए होंगे. एक जगह तो थी जहाँ पे दे मेंशन्ड इट कि इट इज़ अ नो नेटवर्क एरिया, बट उसके अलावा मतलब आई हाईली डाउट कोई भी ऐसी जगह होगी जहाँ पे नेटवर्क ना हो.
So I'm 15 kilometers away from the dam, and this is the view. Yahan se. Wow. Anyway, moving on. Wow. Yeah, the view just keeps getting better and better. It's huge. Really excited for the dam. Kaisa hoga? So I believe this is the reservoir for the dam. क्या व्यू है यार यहाँ से भी. यहाँ पे कैसे हट टाइप की बनी हुई है. कैन सेट अराउंड लाइट अ फायर एंड एंजॉय दिस व्यू. चलो लेट्स मूव ऑन. So this is the Tehri Dam. इसमें जो वो रोड है वहाँ पे फिल्मिंग बना है. इधर आर्मी वाले होते हैं, पूछते हैं आपसे किधर जाओगे, एंड इफ दे थिंक एवरीथिंग इज गुड दे लेट यू पास. सो वी वेंट उस साइड एक बार एंड देन वी केम बैक इधर जस्ट टू यू नो गेट द एक्सपीरियंस वंस अगेन. इधर तेहरी डैम के पास में जैसे टनल डिगिंग साइट. Never seen this before. ये बड़ा सा जो पाइप है ये एग्जॉस्ट है, पूरे टनल में रन करता है ताकि अंदर फ्रेश एयर रहे. बड़ी अजीब सी स्मेल आ रही है इधर. चलो लेट्स गो राइट में अपने तेहरी डैम है. तो इस डैम के ऊपर यू कैन गो ऑन द डैम जो ऊपर मेन रोड है, बट ये वाली जो रोड है इस पे रुक नहीं सकते. यू मस्ट नॉट स्टॉप एंड यू मस्ट नॉट डू फोटोग्राफी एट ऑल. मेरे कलीग्स गए थे एंड दे स्टॉप्ड ऑन दिस एंड दे वर सराउंडेड बाय आर्मी पीपल इन नो टाइम. एंड बट यहाँ पे मतलब उस जगह पे फिल्म नहीं कर सकते, बट उसके आसपास ही यू कैन टेक फोटोज ऑफ द डैम. जैसे ये यहाँ पे एक स्पॉट बना हुआ है. अरे बाप रे, तो बहुत गहरा है. यहाँ से हम लोग को डैम की वो स्लोप दिख रही है सामने. आई विल शो यू अ बेटर व्यू इफ आई कैन. So at around 260.5 meters, this is one of the highest dams in the world. अभी उधर से भी चल के देखते हैं नीचे का कैसा व्यू है. इस डैम को बनाने में वॉज अ कॉन्ट्रोवर्सी. बहुत सारे विलेजेस हटाने पड़े थे इस एक डैम को बनाने के लिए. तो देर वॉज सम कॉन्ट्रोवर्सी वाइल दिस डैम वॉज बींग बिल्ड. चीज़ और भी मैंने यहाँ पे देखी, जितने भी ये माउंटेन्स हैं, माउंटेन को काट के रोड बनाई हुई है पूरे उत्तराखंड में कहीं पर नहीं, सिर्फ यहीं पर. जो माउंटेन्स के ऐसे ड्रॉप्स हैं उसमें से लाइनें बनी हुई हैं, उन्होंने काट के बकायदा पूरी ऐसे जगह बनाई हुई है. सो आई हैव नो आइडिया ऐसा क्यों करा हुआ है. अगर किसी को पता हो तो कॉमेंट सेक्शन में ज़रूर बताना. सो वो जो उधर से पानी रिलीज़ किया जाता है कई जगह से, एक्चुअली ये लोग रिलीज़ कर सकते हैं. दैट इज़ आई थिंक द ओवरफ्लो वाला सिस्टम. ये लोग जो बीच में आपको ऐसे ब्लैक ब्लैक सा दिख रहा है, सो देयर दे कैन रिलीज़, मतलब ऐसे मल्टीपल लेवल्स पे होता है ये. सो दे कैन रिलीज़ इट फ्रॉम एनी वेयर. सो इमेजिन एक सेकेंड. सो इमेजिन जब ये पानी पूरा ऊपर तक भरा होगा और ये लोग नीचे से रिलीज़ करेंगे, सो कितनी फोर्स से पानी निकलता होगा टू जनरेट इलेक्ट्रिसिटी. अभी नीचे थोड़ा सा पानी दिख रहा है. सो अभी तो इट इज़ नॉट फंक्शनल इस समय. आई डोंट नो कब इसको स्टार्ट करते होंगे. नेक्स्ट टाइम आई एम अराउंड हियर आई विल डेफिनेटली चेक ऑन द इंटरनेट कि ये कब फंक्शनल होता है डैम, एंड आई विल सी इफ आई कैन कम एट दैट टाइम सो आई कैन सी इट रनिंग. अभी निकलेंगे अब ऋषिकेश के लिए. तो जो साइट कंस्ट्रक्शन साइट हमें दिखी थी टनल वाली, उसका एग्जिट ये है.
उस समय उन वाली रोड्स पे थे, फिर ये डैम क्रॉस करके फिर हम लोग वापस गए क्योंकि दोबारा एक्सपीरियंस करना था। एंड देन वहाँ से उस साइड जाके पूरा घूम के इधर से पूरा उतर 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 के यहाँ तक आए टू गेट दिस व्यू। सो जो मैं बता रहा था कि मल्टीपल लेवल्स पे दे कैन रिलीज वाटर, तो अभी वो लाइनें दिख रही हैं ब्लैक ब्लैक जो है, दीज आर एक्चुअली होल्स। तो जब उस साइड पानी भरता है दे कैन ओपन द गेट्स और यहाँ से पानी फुल फोर्स से इधर आता है एंड देन दे जनरेट इलेक्ट्रिसिटी। एंड ये जो शेप्स हैं दीज आर मोस्ट प्रॉब्ली टू रिड्यूस द फ्लो बिकॉज बहुत तेज़ पानी आ रहा होता है, सो दिस इज़ टू रिड्यूस द फ्लो। वी आर ऑन आर वे टू ऋषिकेश नाउ which is 84 kilometers and 2 hours and 20 minutes away. Road काफ़ी अच्छी हो गई है, सिंगल लेन है बट काफ़ी अच्छी रोड है, सो होपफुली वी कैन गेट सम स्पीड अप। This is another view of the Tehri Dam. ये टॉप व्यू पूरा, तो जो मैं स्लोप दिखा रहा था वो इधर नीचे है, ये इस जगह पर यहाँ से पानी रिलीज होता है। एंड वो जो एक राउंड स्ट्रक्चर दिख रहा है आई बिलीव दैट इज़ दी ओवरफ्लो थिंग, अगर उसमें पानी ओवरफ्लो होगा तो यहाँ से वो पानी नीचे जाके उस साइड रिलीज हो जाता है अपने आप। अरे स्टे के लिए कितनी बढ़िया जगह है। तो हम लोग वहाँ ऊपर रोड से इधर नीचे की तरफ आए तहरी झील की तरफ। यहाँ पे पर बाइक 20 rupees का चार्ज है बट इसके बाद आप पूरा आगे तक जा सकते हो झील, मतलब ये लेक के किनारे किनारे। So anywhere you wish to go, you can just hang out. तो दिस वॉज द तेहरी झील। यहाँ पर वाटर स्पोर्ट्स होते हैं, थोड़े बहुत जेट्स की चल रही थी एंड पैराग्लाइडिंग की भी आई थिंक यहाँ पर प्रैक्टिस हो रही थी। तो यहाँ पर बाइक एंट्री फी इज़ 20 rupees एंड पर कार इज़ 50 rupees। यहाँ पे स्टे भी मिल जाएगा, खाने पीने का भी है एंड इट लुक्स लाइक अ ग्रेट प्लेस टू हैंग आउट। से शाम वाम के टाइम आए तो आई थिंक और अच्छा रहेगा। सी बिग वाइल्ड फायर अप देयर, पूरा माउंटेन का एक साइड ही ऊपर से जल रहा है। तहरी डैम से ऋषिकेश के रास्ते में अभी तक रोड एकदम परफेक्ट थी, अब ये थोड़ा सा बेकार पैच आया है, आई एम प्रीटी श्योर इसके बाद फिर से अच्छी हो जाएगी। जी तहरी डैम से वो बेकार वाले पैच तक पूरी रोड इसी तरह की थी, उस वाले पैच के बाद से फिर से रोड ठीक हो गई एंड होपफुली आगे भी ऐसी रहे, देखते हैं। तो इस रास्ते पे भी उसी तरह की एक सिचुएशन आ गई थी जिसमें दे स्टॉप द ट्रैफिक टू कंटिन्यू विद द कंस्ट्रक्शन वर्क। लकीली द मोमेंट आई अराइव ट्रैफिक खुल गया, सो आई डिड नॉट इवन हैव टू वेट अ सेकेंड। बट ट्रैफिक थोड़ा स्लो है बिकॉज ऑल ऑफ द सडन सारी गाड़ियाँ एक साथ लीव कर रही हैं। आरती वहाँ पे स्टार्ट होती है 6 बजे एंड अकॉर्डिंग टू गूगल मैप्स आई रीच बाय 5:08, 5:10, इसको मैक्स 5:30 भी मान लेते हैं। तो आई हैव 30 मिनट्स टू अरेंज अ सेफ प्लेस फॉर माय लगेज एंड गेट टू द आरती एरिया।
So the Arthi Sthal is 7 minutes away and it is 5:17. So I made it in time. I think I'll have plenty of time to settle in jahan pe bhi hoti hogi. I may have taken a wrong route, but it will take me there. So I'm leaving for Haridwar ab. It'll take around 40 minutes to reach. Wahan pe jaake hotel leke stay there raat mein. And then subah wahan wali bhi aarti dekh ke I leave for Lucknow. To Rishikesh ki raat ki and Haridwar ki subah ki. I know Haridwar ki aarti is supposed to be much more beautiful than Rishikesh, but route ke hisab se Rishikesh ki raat ki and Haridwar ki morning ki ban pa rahi thi. So that is what I'm gonna do now. Fatafat ab Haridwar pahuncha jaye. So I am 7 minutes and 4.4 kilometers away from Haridwar right now. Road achhi thi, peeche to kafi achhi thi. Abhi thoda sa idhar right mein mere construction work chal raha hai. But usse pehle tak to road achhi thi. And this is also manageable. Koi bahut buri road nahi hai. It's a fast road, sabse achhi cheez. It's not a slow road. Abhi to koi traffic nahi hai. But I've heard ki is road pe kai baar traffic zyada hota hai. Especially during the holiday season. अभी तो ऐसा कुछ नहीं है. ये हरिद्वार और ऋषिकेश रोड पे देखिए कितनी बड़ी शिवजी की मूर्ति भी एक है. अनलकी फॉर मी कि वो उस साइड है. एंड इधर ये रिवर, वहाँ पे उसके बीच में भी मूर्ति है, बट आई कैन नॉट गो दैट साइड आज. सो एनी वे, हाईवे से एटलीस्ट ये मूर्ति तो दिख जाती है. स्टॉप्ड ऑन द साइड, नॉट अ गुड थिंग. आगे चलते हैं. सी ऋषिकेश इज कम्प्लीट, हरिद्वार एंड ऋषिकेश इज कम्प्लीटली न्यू टू मी. सो राइट साइड में देख के तो यही लग रहा है कि आई एम इन द घाट एरिया. राइट में था वो पूरा घाट था, यहीं पे आरती होगी सुबह. सो आई एम इनसाइड द मार्केट आई थिंक नाउ. हरिद्वार इज सो मच प्रिटियर एंड स्टूपिडर. तो हम लोग अब हरिद्वार पहुंच चुके हैं. अब यहाँ पे मार्केट में सबसे पहले जा रहे हैं खाने. तो रोहित भी यहाँ पे पहले भी कई बार आ चुके हैं, सो ही नोज ऑल द हॉट स्पॉट्स खाने के. सबसे पहले हम लोग जा रहे हैं ढोकला खाने, देखते हैं कैसा रहता है. सो ढोकले वाली जगह पर आ गए हैं एंड एक प्लेट मंगवाई है. लेट्स सी हाउ इट इज. बहुत बहुत धन्यवाद भैया. ढोकला बहुत ही टेस्टी ढोकला है. अगर इस एरिया में आना खा के बाद देखना जरूर. वेरी गुड. सो नेक्स्ट हम लोग आए हैं यहाँ पे सूजी का हलवा खाने. ये है मोहन जी पूड़ी वाले के यहाँ से. देखते हैं खा के कैसा है. रोहित भैया बताएंगे कैसा है. इनका तो वैसे कई बार खाया हुआ है. ज़्यादा मीठा नहीं है, क्रीमी है थोड़ा सा. वेरी गुड.
नेक्स्ट हमने यहाँ पे खाई भेलपूड़ी, अभी मैं खा ही रहा हूँ, भैया बना रहे हैं। अच्छा बोला था मिर्चा ना डालना, बट आई थिंक शायद इसमें मिर्चा डल गई है एंड इट इज़ वेरी स्पाइसी। अब मैं हूँ इस समय हर की पौड़ी पे एंड यहाँ पे आज का ब्लॉग ख़त्म करेंगे। कल सुबह ट्राई करूँगा आरती में आने के लिए। इट इज़ एट 6:30 इन द मॉर्निंग। सो थैंक यू एवरीवन फॉर वॉचिंग एंड सब्सक्राइब टू दिस चैनल एंड फॉलो मी ऑन इंस्टाग्राम। टिल देन बाय बाय।